फ्रेंड्स, उससे पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इस रेड कलर का प्रेस कर और बगल में ये जो बेल है इसको दबाकर ऑल पर क्लिक कर लीजिए, जिससे कि हमारी वीडियो की नोटिफिकेशन तुरंत आपको मिले जो भी हम वीडियो अपलोड करें। मैं बता दूँ, हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारी यूट्यूब टेक्निक सतीश यूट्यूब चैनल पर। मैं सतीश आपका स्वागत करता हूं और आज हम जानने वाले हैं कि जो निचली मिडिल रो है मैं सेकेंड रो मिडिल रो टॉप रो बार बता देता, और जो इसकी नीचे की रो है इसके मैं बारे में बात करने वाला हूं कि कैसे आपको इस सारे की को प्रेस करना है। तो देखिए, अगर आप पहले वाली वीडियो नहीं देखें तो थोड़ी भी समझ नहीं आएगा। और ये बता दूं, अगर मोबाइल से टाइपिंग करना चाहते हैं तो हमारी वीडियो को जरूर से लाइक कर दें और सब्सक्राइब करना चैनल को, क्योंकि मोबाइल से अब कैसे आप टाइपिंग कर सकते हैं घर बैठे विदाउट किसी कोचिंग में जाए। ठीक है, तो मैं बताता हूँ कि मिडिल लो कैसे करेंगे, और वो वीडियो जल्दी आने जब मोबाइल से टाइपिंग कर सकते हैं। और जो मैंने बताऊँगा अपना पर्सनल मैंने कैसे मोबाइल से ही अपनी टाइपिंग को इम्प्रूव किया। तो चलिए मैं नीचे वाली जो रो है ये मैं बताता हूँ। ठीक है, तो आपको होम पे आ जाना है, होम पोजीशन में रखना है ऐसे। उसके बाद ये देखिए यहाँ पर ये जो है जे से इधर से राइट से मैं स्टार्ट कर रहा हूँ। जे से आपको एम प्रेस करना है, उसके बाद इससे के जानते हैं, के से फिर इधर ये कॉमा है, उसके बाद एल से ये देखिए एल ऐसे और एन से कॉमा, ये देखिए वो इन्वर्टेड ये देख सकते हैं, ये एन उसके बाद ये एम, इससे ये जो एल है ये देखिए ध्यान से देखिएगा, ये फिंगर से आपको ये देखिए फिर से रिपीट कर रहा हूँ। जे से एन, ये देखिए जे के नीचे जो एन ये वाली होगी एन, उसके बाद ये वाली जो यहाँ पर है देख लीजिए ध्यान से, उससे एम, उसके बाद ये जो फिंगर है ये, उसके बाद ये। ठीक है, इससे एल और ये दबेगा, उसके बाद ये जो लास्ट है उससे ये देखिए, अब मैं बताता हूँ ऐसे आप देख सकते हैं ऐसे, ये ऐसे प्रेस होती है। ठीक है, और इसी बटन से आप बी प्रेस करते हैं, बाउल मोमो बी इसी से प्रेस करते हैं। और इतना जान गए, उसके बाद ई इधर आइए लेफ़्ट साइड में, तो लेफ़्ट साइड में जो एफ है इसे बी प्रेस करते हैं, और डी बी सी से, एस से एक्स और ए से जेड। ठीक है, फिर से देख लीजिए ये एफ है ये वाली बी, उसके बाद डी से सी, उसके बाद एस से एक्स याद रखिएगा और ए से जेड। तो ये ठीक कैसे आप टाइपिंग कर सकते हैं। आशा करते हैं वीडियो आपको अच्छी लगी है, तो हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें अगर आप चाहते हैं घर बैठे फ्री में टाइपिंग सीखना। तो जरूर हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, और मिलते हैं अगले वीडियो में कैसे आप एक मोबाइल से सीख सकते हैं, अच्छी खासी टाइपिंग स्पीड बन सकते हैं। मैं आपको दिखाऊंगा खुद प्रैक्टिकल करके मैं कैसे करता हूँ। तो मिलते हैं अगले नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।